સુરતમાં ફોસ્ટા અને રેલવેના અધિકારીઓ વચ્ચે રેલવે ટ્રાન્સપોર્ટેશન મારફતે વેપારીનું કાપડનું પાર્સલ મોકલવા માટે વધુ માહિતી અને સલાહ માટે એક મહત્વની બેઠક યોજાઈ હતી જેમાં ફોસ્ટાના અધ્યક્ષ કૈલાશ હકીમે જણાવ્યું હતું કે સુરતમાંથી સમગ્ર ભારતમાં કપડા સાથે જરી યાન વગેરેનો માલ જાય છે જે મોટાભાગે રોડ ટ્રાન્સપોર્ટ દ્વારા મોકલવામાં આવે છે જો રેલવે ટ્રાન્સપોર્ટ દ્વારા પાર્સલ મોકલવામાં આવે તો તેનાથી વેપારી મિત્રો અને રેલવે બંનેનો સમય અને ખર્ચમાં લાભ થશે एक साथ में व्यापार जो हमारा हो रहा था काफी गिरावट आई ये गिरावट क्यों आ रही है तो वो डिपार्टमेंट ने उसको संज्ञान में लिया और हमारे साथ बात की उसके बाद हमारे ट्रांसपोर्टर्स और व्यापारियों की भी कुछ समस्याएं थी कि एक तो रेलवे में जो माल जा रहा है उसका ट्रैकिंग नहीं हो पाता है तो अधिकारियों ने बताया कि ये टेक्निकल डिवीजन का मैटर है ये बात हमारी आगे तक आपको पहुंचाएंगे दूसरा हमारे यहाँ से एक अच्छी मांग ये की गई कि हमें उधना रेलवे स्टेशन पे एक जगह दी जाए जैसे अभी क्या होता है एक एक व्यापारी का जैसे सत्तर हजार व्यापारी है किसी का एक पार्सल निकलता है किसी का पचास निकलता है किसी का पांच निकलता है तो क्योंकि ट्रांसपोर्टर अपनी इंडिविजुअल बुकिंग लेता है तो ये बुकिंग हम लोग रेलवे के हमारे वहाँ पे एक प्लेटफॉर्म पे या रेलवे में एक जगह हमें उधना रेलवे स्टेशन पे दी जाए जैसे हम लोग छुटक बुकिंग से लेके बड़ी बुकिंग तक वहीं पे ली जाए तो बड़ी ट्रेन लगने में और असुविधाएं नहीं होंगी ट्रांसपोर्टेशन भी फास्ट होगा जो एक दो दिन का ट्रांसपोर्टर के यहाँ माल पड़ा रहता है वो समय भी हमारा बचेगा